दोस्तों कैसे हैं आप। आज हम लाए हैं आपके लिए डायनामो वाइंड अप एलईडी लाइट। इसका मतलब ये है, डायनामो वाइंड अप एलईडी लाइट का मतलब ये है कि हम इसे हाथों से प्रेस करेंगे और इससे जो है ना बिजली बनेगी और उससे ये लाइट जलेगी। बेसिकली उसकी उस बिजली से इसकी चार्जिंग होगी और थोड़ी बहुत लाइट भी जलेगी। और जब हम इसको जो है ना वो करेंगे ना, रुक जाएंगे, इसके सेल चार्ज हो चुके होंगे, देख सकते हैं आप लाइट जल रही है और इसकी चार्जिंग होगी और ये जो है ना इसको मतलब आप बहुत लंबे अरसे तक चला सकते हो। अच्छी चीज़ है बहुत, आपके बहुत काम आएगी। आपको हर वक्त अपने साथ रखनी चाहिए। बाज़ औक़ात बंदे को ज़रूरत पड़ जाती है लेकिन मोबाइल की बैटरी डेड होती है, तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।